उत्तराखंड का एक ऐसा मंदिर जहां शिवजी ने क्रोधित होकर उगाया ये घना जंगल। मसूरी से करीब 50 किलोमीटर शहर की चहल पहल से दूर एकांत में बसा हुआ ये खूबसूरत गांव जिसका नाम है देवलसारी। इसी गांव से करीब 200 मीटर का ट्रैक करके आप पहुंचते हो कोनेश्वर महादेव के इस मंदिर में। ऐसा कहा जाता है शिवजी को ये जगह इतनी पसंद आई कि उन्होंने वेश बदल के गाँव वालों से यहाँ रहने को जमीन का टुकड़ा मांगा, लेकिन खेती होने के कारण गाँव वालों ने इनकार कर दिया और इसी बात पर क्रोधित होकर शिवजी ने फसलों को बदलकर ये घना जंगल बना दिया। बाकी ये जंगल इतना घना है मानो पेड़ों की कोई दीवार, और इसी घने जंगल के बीच में है ये खूबसूरत मंदिर जो कि कुछ हिमाचल के हिडिंबा टेम्पल जैसा दिखता है।